तो गाइस क्या होगा अगर हम ये सबवूफर की जगह ये वाले स्पीकर को लगा दें तो ये देखिए मैं यहाँ पे सॉन्ग प्ले किया। सो फ्रेंड्स, आपने देखा ना सबवूफर की जगह ऊफर लगा देने से क्या प्रॉब्लम हो जाता है। आपको बिल्कुल भी बेस का क्वालिटी नहीं मिलता है, एकदम ही कुछ क्वालिटी नहीं मिलेगा आपको सबवूफर की जगह ऊफर लगाने से। तो यही बात है और यही मैटर है और यही बताना चाहता था मैं इस वीडियो में। तो गाइस आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। तो लाइक सब्सक्राइब